अस्सलामुअलैकुम। आज मैं लेके आई हूँ ऐसा कहवा जिसके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं। ये मोटापे के मरीज़ों के लिए बहुत अच्छा है, ब्लड प्रेशर के मरीज़ों के लिए बहुत अच्छा है, ज़ुकाम खांसी के मरीज़ों के लिए भी बहुत ही अच्छा है। इसके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं। हम 4 कप पानी लेंगे, लेकिन हमने 3 कप कहवे का बनाने हैं। 4 कप इस वजह से ले रहे हैं कि पानी सूख भी जाता है, इस वजह से हमने 4 कप लिए हैं कहवा बनाने के लिए। अब हम इसे उबलने के लिए खड़ा देंगे। इसके अंदर लेमन ग्रास डालेंगे। लेमन ग्रास किसी भी पंसार की शॉप से मिल जाता है, आपको ये आसानी से मिल जाएगा। इसके 4-5 चम्मच हम डालेंगे। आप थोड़े से ज़्यादा भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा ले लें लेमन ग्रास। आप पंसार की शॉप पर जाकर कहेंगे कि मुझे लेमन ग्रास चाहिए, तो लेमन ग्रास वो दे देंगे। इसे अच्छी तरह उबालेंगे। जब तक इसका रंग आ जाए तब तक इसे उबलने देंगे। अब इसका रंग आने लग गया है। अब इसे थोड़ा सा उबालेंगे ताकि इसका रंग और ज़्यादा आ जाए। ये अच्छी तरह उबल चुका है। अब हम इसे बंद कर देंगे। अच्छी तरह उबालना है जब तक इसका रंग आ जाए। अब हमने चूल्हे को बंद कर दिया है। अब हम इसे कप में डालेंगे। ये शक्कर है, लेकिन आप नींबू या चीनी ले सकते हैं। हम इसमें कप में पेश करेंगे। देखिए कितना ही प्यारा रंग आया है, दिल को खुश देने वाला रंग आया है। असल में मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है, इस वजह से मेरी आवाज़ थोड़ी अलग ही आ रही होगी। अब हम इसे हिला लेंगे, अच्छी तरह हिलाएंगे। आप शहद भी ले सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे वो आप ले सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।